जियो मोबाइल, कोई भी जियो मोबाइल अगर पानी में गिर जाता है तो साउंड नहीं आ रहा है, तो उसका मतलब साउंड आईसी का प्रॉब्लम है, या साउंड आईसी में कुछ भी प्रॉब्लम आ सकता है, कंपोनेंट शॉर्ट हो सकता है। आज दिखाऊंगा मैं कि मेरे पास भी एक तो सेट आया है, जियो मोबाइल आया है, जो साउंड टिक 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 करके साउंड आ रहा है। इसको मैं सुनाने की कोशिश कर रहा हूँ, टिक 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 रिंगटोन चेंज कर रहा हूँ, टिक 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 साउंड आ रहा है। देखिए टिक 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 करके साउंड आ रहा है। इसको आज हम रिपेयर करेंगे, देखेंगे क्या फॉल्ट आया है इसमें। साउंड आ रहा है, देखिए टिक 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 करके साउंड आ रहा है, कोई भी रिंगटोन चेंज करने से टिक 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 करके साउंड आ रहा है। बहुत सारा मोबाइल में ऐसी प्रॉब्लम आ रहा है। अभी होम थिएटर या कोई एम्पलीफायर लगा के भी ऐसा साउंड आता है मोबाइल में। इसका ऑडियो ऐसी ख़राब हो जाने की वजह से ऐसा कि कोई भी कंपोनेंट में शॉर्ट हो जाने से भी आता है ऐसा। चलिए इसको पहले वॉश कर लेते हैं, पहले ठीक से देखते हैं वॉश करने के बाद आ रहा है क्या साउंड। वॉश कीजिए, मोबाइल को क्लीन कीजिए, साफ़ सफाई कीजिए कि कहीं भी वो लिक्विड का मतलब दाग नहीं होना चाहिए, कोई भी कंपोनेंट में लिक्विड के दाग नहीं होना चाहिए। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और देखते रहिए मेरे ये चैनल को। हल्का हल्का हीट मार के पहले उसको वॉश करके हीट मार के सुखा लीजिए, फिर उसके बाद चेक करेंगे हम लोग साउंड आ रहा है कि ठीक हुआ कि नहीं हुआ है सेट। देखते हैं साउंड आ रहा है क्या नहीं आ रहा है। इसको हम अच्छे तरीके से साफ़ कर लिया, स्पीकर को जोड़ रहे हैं अभी। उसके बाद देखेंगे सोल्डिंग करके जोड़ रहे हैं, चेक करेंगे अभी इसको साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है, देखेंगे। आपको लाइव दिखा रहा हूँ, ये सब मेरे पास जो है आपको लाइव दिखा रहा हूँ, कुछ भी इसमें ये करके नहीं दिखा रहा हूँ। तो ये मोबाइल स्टार्ट होने वाला है, देखते हैं साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। इसका ऑडियो ऐसी बाकी जो कंपोनेंट था, पार्ट्स जो था, सबको वॉश किया, फिर भी देख रहे हैं इसको लगा के साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ये चैनल में इस टाइप का मोबाइल रिलेटेड, कंप्यूटर गैजेट रिलेटेड वीडियो लाता ही रहता हूँ मैं। चालू नहीं हुआ है, देखते हैं साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। चालू हुआ है नहीं, अभी तक जियो लिखा हुआ है, अभी तक साउंड नहीं आया है, वही टिक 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 करके साउंड आ रहा है। देखता हूँ और किसी पार्ट्स में पानी घुसा है क्या, फिर देखेंगे। और अच्छे तरीके से थोड़ा और क्लीन करना पड़ेगा इसको, बोर्ड को अच्छे तरीके से देखिए कि और कहीं साउंड सेक्शन में पानी घुसा तो नहीं है, अच्छे तरीके से।
you